नमस्कार। आप सभी लोग अपने अपने घरों पर सकुशल होंगे। सो स्टूडेंट्स, लेट्स मूव टू टॉक अबाउट नेक्स्ट टॉपिक। इन अवर प्रीवियस लेक्चर वी हैव टॉक अबाउट द क्लोनिंग वेक्टर, इन विच वी हैव टॉक अबाउट द डिफरेंट साइलेंट फीचर्स एंड द रिक्वायर्ड टू फैसिलिट द क्लोनिंग इन टू द वैक्टर्स। मीन हाउ द डिफरेंट थिंग्स विच कैन बी वेरी नेसेसरी फॉर द मेकिंग दैट क्लोनिंग वेक्टर, और वी कैन capable to clone the desired DNA in any cloning vector. For that we have talked about the origin of replications, selectable markers and the cloning sites and the vector for the cloning sites in different animals and plants, so on. I mean especially we have talked about such points in which we have talked about. Okay, so let's move to talk about this vector. Especially we have to, sometimes in our examinations they can be asked about the special vector that is called the plasmid, or we can say the PBR-322. Especially in this topic, you have to know that what the structure of this PBR-322. Students, you must learn this diagram which is given in front of you. Means you have to know how it can be developed over here. Right? Means these all different sites, as you know, that these all are the restriction enzymes which are given over here. I think everybody understands these all are the restriction enzymes over there. Evenly this one. This is the original replication site. This teta RNA, these are the antibiotic, right? Which can be generally be in, already I have explained you that they can be provide some specific characters. It may be the ampicillin, chloromethanol, tetracycline, camelicillin, and so on. I mean this, the, which can be always acts like a selectable markers in the plasmids. So students, we have to know about this specific character. First of all, we have to know why it is known as PBR-322. Means it is its name. P means the plastids. You must note down that the meaning of this P is plastids. B and R. So B and R, this can be always shows. This can, it means that the Bolivar and the Roderick, they are the scientists who developed this one. And 322, it is the just coding through which we can say that there are different numbers of the plastids are developed. So this is known as the plastids. I think everybody understands generally. And it is known as the general synthetic plastic. Right? Means it can be developed from the bacteria. So it is an artificial plastic which can be modified with the help of the natural one. Even if we can say, generally the genetic engineering plasmid, it can be always used with the help of this one, and where we can capable to do this easily. Means it can be always have some special resisting code. Especially we can say it can be encodes for the ampicillin resistance protein and tetracycline, right? Which can be always resist for the gene or the resistance against the tetracycline resist protein. Means we can say these are, they have also the some restriction sites for the different restrictions endonuclease enzyme. It may be BAM-H1, SAL-H1, HIND-3, CLA-1, ECO-RI-1, PVU-1, PUV-2, APST-1. Means generally they have the different numbers. And I think students, you are already known that about the cloning site. Means how the cloning vector should be have the different ways. Means generally a single vector have many cloning sites for the different types of the restriction enzymes. ध्यान रखना स्टूडेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जनरली किसी भी वेक्टर में, किसी की वेक्टर के पास जो रिकॉग्नाइजिंग साइट होती है, जो क्लोनिंग साइट होनी चाहिए, बहुत सारी होनी चाहिए. यानी कि अलग अलग एंजाइम्स के लिए बहुत सारी, डिफरेंट रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के लिए डिफरेंट साइट्स होनी चाहिए. लेकिन किसी भी प्लास्टिड्स में एक ही एंजाइम से कटने के लिए डिफरेंट क्लोनिंग साइट्स नहीं होती है. नहीं तो क्या होगा, दैट प्लास्टिड्स कैन बी, दैट प्लाज्मिक वेक्टर कैन बी डिस्ट्रॉयड. क्योंकि अगर एक ही आपके प्लाज्मिक वेक्टर में एक ही एंजाइम से कटने वाले डिफरेंट साइट्स होंगी तो क्या होगा, वो आकर उसको कम्प्लीटली क्या कर देगा, कट कर देगा. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है फॉर दैट कि एक ही वेक्टर में देयर इज अ मोर देन वन क्लोनिंग साइट्स फॉर अ डिफरेंट नंबर ऑफ द एंजाइम्स. अलग अलग एंजाइम के लिए अलग अलग क्लोनिंग साइट होगी, जैसे कि अभी आपको मैंने PBR में शो किया था.
राइट। लेकिन जनरली वहां पर एक रेस्टिंग एंजाइम के लिए केवल एक ही क्लोनिंग साइट इसमें रहती है, ये हम लोग को हमेशा याद रखना पड़ेगा। मीन्स एज आई टोल्ड यू दैट द प्रेजेंस ऑफ द मोर देन वन रिकॉग्नाइजिंग साइट विद इन द वेक्टर विल कॉम्प्लिकेट जीन क्लोनिंग ओवर देयर, इवन इन द लाइगेशन ऑफ जीन रेस्ट्रिक्शन साइट प्रेजेंट इन एनी वन और टू एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस विद द हेल्प ऑफ जस्ट आई टोल्ड यू एम्पिसिलिन एज वेल एज द टेट्रासाइक्लिन। लेट्स मूव टू टॉक अबाउट द हाउ दिस रिकॉम्बिनेंट डीएनएस कैन बी जस्ट इंसर्ट, मीन्स हाउ द डिजायर डीएनए कैन बी जस्ट पुट इन टू द दिस प्लेस, राइट। मीन्स वी कैन डायरेक्टली टॉक अबाउट द स्पेसिफिक थिंग दैट इज नोन एज द लैगेशन ऑफ द एल एन डी एन ए इन टू द वैक्टर, मीन्स वैक्टर में किस तरीके से किसी भी जो रेस्ट्रिक्शन साइट से उस पर हम एक या एक से ज़्यादा एंटी जिसमें एक या एक से ज़्यादा हमारे पास एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हैं या सेलेक्टिव मार्कर्स हैं, तो हम कैसे उसमें लाइगेशन करेंगे, फॉरन डी एन ए को हम कैसे उसमें जोड़ेंगे। स्पेशली इन अवर एनसीईआरटी देयर इज अ गिवन वन एग्जाम्पल विच के थ्रू दिस पी वी आर इन विच कंडीशन दे हैव शोज दैट दे कैन बी यूज अ रेस्ट्रिक्शन एंजाइम बाम एच वन, राइट। साइट्स मीन्स जनरली वेयर द दिस सेलेक्टिव मार्कर्स इज टेट्रा साइक्लिन, ये हमारे पास एक एग्जाम्पल है। सो वी हैव टू जस्ट टॉक अबाउट द दिस वन। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू नोन दैट हाउ वी कैन डू द सच प्रोसेस इन दैट पर्टिकुलर कंडीशन। फॉर दैट वी हैव टू नोन दैट हाउ दिस प्रोसेस कैन बी टेक प्लेस, बिकॉज इट इज वेरी इंपॉर्टेंट प्रोसेस ओवर देयर। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू टॉक अबाउट दैट द रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड विल लॉस टेट्रासाइक्लिन रेसिस्टेंस ड्यू टू द इंसर्शन ऑफ द फॉरेन डीएनए, राइट। बट इट स्टिल कैन सेलेक्टेड आउट फ्रॉम नॉन रिकॉम्बिनेंट वंस बाय द प्लांटिंग द ट्रांसफॉर्मेंट एंड द एम्पिसिलिन कंटेनिंग मीडियम। स्पेशली अगर हम बात करते हैं, मान लीजिए अगर हम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम बाम से कट करेंगे तो जिसकी वजह से क्या होगा, जो टेट्रासाइक्लिन की साइट कट जाएगी, और टेट्रासाइक्लिन की साइट कटने से जो हमारे पास प्लाज्मिड डीएनए बनेगा, यानी कि मान लीजिए हमने इसको रेस्ट्रिक्शन साइट से काटा, ये हमारे पास एक एंजाइम था जिसमें हमारे पास डिजायर डीएनए यहाँ पर इतना था, इंसर्टिंग डीएनए, हमने इसको यहाँ से कट किया तो वो डीएनए यहाँ पर हमारा आके अटैक हो गया, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारे पास जो टेट्रासाइक्लिन से रेसिस्टेंस जो जीन इसके अंदर था वो भी क्या हुआ, वहाँ से कट जाएगा ड्यू टू द एक्शन ऑफ द बाम एच वन, राइट। सो आफ्टर दैट हाउ वी कैन कैपेबल टू गेट इट, जनरली हमने आपको बताया जनरली जब कभी भी हम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से इसको कट करेंगे तो एंटीबायोटिक के अंदर जो भी एंटीबायोटिक होगा वो भी क्या होगा, खत्म हो जाएगा। मैं जनरली जैसे हमने बाम एच वन काटा तो इसके अंदर जो जीन था किसका, टेट्रासाइक्लिन के प्रति रेजिस्टेंस वाला जीन भी क्या हो गया, हमारे यहाँ से कट गया, राइट। इसके बाद हम कह सकते हैं कि मान लीजिए वी कैन जस्ट पुट अप हाउ इट कैन बी प्रूव्ड, हम इसको कैसे प्रूव कर सकते हैं। फॉर दैट वी हैव टू यूज दिस वन, सो स्पेशली फॉर दैट वी कैन यूज द ट्रांसफॉर्मेंट ग्रोइंग ऑन एम्पीसिलिन। ध्यान रखिए बच्चा कि व्हाट इज ट्रांसफॉर्मेंट मीन, जनरली जब कभी भी हमारा कोई जीन किसी वेक्टर में अटैचमेंट कर लेगा और वो उसको हम होस्ट में ट्रांसफर करेंगे और ट्रांसफर हो जाएगा तो हम उसे कहते हैं क्या, ट्रांसफॉर्मेशन, राइट। तो स्पेशली आफ्टर दिस प्रोसेस वी कैन यूज दिस ट्रांसफॉर्मेंट ग्रोइंग ऑन एम्पिसिलिन। हम क्या करते हैं, इसको हम किसी सेल के अंदर डाल देते हैं और जिस सेल के अंदर डालेंगे उस सेल को हम एम्पिसिलिन कंटेनिंग मीडियम में उसको ट्रांसफर करते हैं, राइट। उसके अंदर इसका डेवलपमेंट करेंगे और डेवलपमेंट करने के बाद इट कैन बी ट्रांसफर इनटू द टेट्रासाइक्लिन मीडियम। सो यू मस्ट नोन, अब मान लीजिए यहाँ पर हम कट कर रहे थे, इसके लिए दो कंडीशंस बन सकती हैं, अब ये नॉन रिकॉम्बिनेंट भी हो सकता है, रिकॉम्बिनेंट भी हो सकता है। तो नॉन रिकॉम्बिनेंट का कंडीशन कब बनेगी बच्चा, स्पेशली आप ऐसे मान सकते हैं कि जब मान लीजिए जैसे बाम सेकंड ने कट किया, अब बाम सेकंड अगर इसको कट करता है बेटा तो आप ध्यान से सोचो कि बाम सेकंड के कट करने की वजह से क्या होगा। यू मस्ट थिंक अबाउट दिस कि बाम सेकंड अगर मान लीजिए जैसे बाम सेकंड ने स्टिकिन कट किया और जब तक हमारा ये डिजायर डीएनए यहां से यहां आएगा उससे पहले ये स्टिक कर गया, ये दोनों वापस स्टिक हो गए तो जिसकी वजह से क्या होगा, इट विल बिकम्स ए नॉन रिकॉम्बिनेंट डीएनए। क्यों, क्योंकि हमारा जो डिजायर डीएनए डिजायर जो सेगमेंट ऑफ डीएनए था वो जुड़े नहीं, और जिसमें जुड़ जाएगा यानी कि हम बेटा ऐसे कह सकते हैं कि मान लीजिए हमारा एडिशन था और इसमें हमारा एज इट इज के एज इट इज हमारा टेट्रासाइक्लिन का जीन रह गया,
और वो जुड़ा रह गया, और यहाँ पर हमारा क्या डिजायर जीन नहीं जुड़ पाया, तो उसे हम क्या कहेंगे, नॉन रिकॉम्बिनेंट। लेकिन जिसमें हमारा डिजायर जीन जुड़ गया है वो कहेंगे रिकॉम्बिनेंट, ये कंडीशन हमारी बन जाएगी। ठीक, अब इसको क्या करना है, हाउ वी कैन कैपेबल टू प्रूव इट, तो इसमें कुछ नहीं करना है। जिस जीन से हमने काटा है तो ध्यान रखना, सबसे पहली बात कि हम इस वेक्टर को केवल उस होस्ट सेल में या उस ग्रोइंग पार्ट में करेंगे, ग्रोइंग मीडियम में करेंगे जहाँ पर हमारा टेट्रासाइक्लिन एज ए एंटीबायोटिक नहीं होना चाहिए, उस मीडियम में टेट्रासाइक्लिन नहीं होना चाहिए, राइट। क्योंकि अगर टेट्रासाइक्लिन उसमें हुआ तो डायरेक्टली ही अपना इफेक्ट शो कर देगा, तो हमें डायरेक्ट पता नहीं लगा सकते। लेकिन हम फर्स्ट सबसे पहले इस सेल को क्या करेंगे, इस होस्ट सेल को वी विल स्टार्ट टू ट्रांसफॉर्म एंड ग्रो इनटू एम्पिसिलिन मीडियम, एंड उसके बाद एम्पिसिलिन वाले मीडियम में ग्रो करेंगे। तो एक चीज़ क्या होगी कि देखो, एक तो हमारे पास कंडीशन है कि जिसमें कोई चेंज हुआ ही नहीं, ठीक, और एक में चेंज हुआ जिसमें क्या हुआ, ये वापस जुड़ गया, तो जिसमें चेंज नहीं हुआ उसे हमने ले नहीं सकते, कोई जरूरत ही नहीं हमको। लेकिन ये जो फर्स्ट कंडीशन है, जो सेकंड कंडीशन बनी, तो इसको हम क्या करेंगे, दोनों ही सेल्स को हम एम्पिसिलिन मीडियम में ग्रो कराएंगे। और उसके बाद अब एम्पिसिलिन में ग्रो कराएंगे तो क्या होगा, दोनों ही ग्रो होंगी कि नहीं होंगी, दोनों ग्रो होंगी। क्यों, क्योंकि दोनों के अंदर ही एम्पिसिलिन सेक्टेबल मार्कर्स या एम्पिसिलिन होगा, यानी एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन होगा, इसलिए दोनों के दोनों ही क्या करेंगे, दे कैन नॉट बी ओवर फाउंड ओवर देयर, राइट। तो उसके बाद आफ्टर दैट वी कैन पुट देम, हम उसके बाद क्या करेंगे, इन दोनों को ही लेकर के वापस टेट्रासाइक्लिन मीडियम में ग्रो कराएंगे। अब जब टेट्रासाइक्लिन मीडियम में ग्रो कराएंगे तो क्या होगा बच्चा, चूंकि इसमें टेट्रासाइक्लिन जीन है इसमें, ठीक, तो ये मीडियम क्या होगा हमारा वहां पर डेवलप नहीं करेगा, राइट, क्योंकि इसकी रेसिस्टिविटी है उसके प्रति, ये उसके प्रति ऑलरेडी रेसिस्ट है। लेकिन यहां पर हमारा क्या हो गया, इस वेक्टर में हमारा टेट्रासाइक्लिन ऑलरेडी बाम की मदद से कट हो गया है, सो इन दैट पर्टिकुलर कंडीशंस दिस विल ग्रो, यानी कि इस कंडीशन में हमारा जो वेक्टर है, जो सेल होगी वो ग्रो करेगी, और इसी की मदद से वी विल गेट द क्लोनिंग जीन्स ओवर देयर। तो आपको उसको ध्यान रखना है स्पेशली। अब इसी में बात आती है कि ये प्रोसेस क्यों नहीं होती है, तो आपको पता रहना चाहिए कि द रिकॉम्बिनेंट विल ग्रो इन एम्पिसिलिन कंटेनिंग मीडियम बट नॉट ऑन दैट कंटेनिंग टेट्रासाइक्लिन। मैंने अभी आपका इसका रीजन बताया। अब क्यों, क्योंकि बिकॉज इन द रिकॉम्बिनेंट टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन इज डिस्टर्ब, क्योंकि जो रिकॉम्बिनेंट में था उसमें क्या हुआ, उसके अंदर टेट्रासाइक्लिन जो जीन था वो डिस्ट्रॉय हो चुका है, वो निकल चुका है, इसलिए केवल वही उसके अंदर ग्रो करेगा, दूसरा ग्रो नहीं करेगा। तो हम कह भी सकते हैं द नॉन रिकॉम्बिनेंट विल ग्रो ऑन द मीडियम कंटेनिंग बोथ द एंटीबायोटिक, यानी कि द नॉन रिकॉम्बिनेंट विल ग्रो ऑन द मीडियम कंटेनिंग बोथ एंटीबायोटिक, जिसमें दोनों ही एंटीबायोटिक होंगे उसमें नॉन रिकॉम्बिनेंट ग्रो करेगा। क्यों, क्योंकि बोथ एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन्स आर फंक्शनल, क्योंकि वहां पर दोनों की जून क्या है, दोनों की जून, दोनों जीन काम करने की स्थिति में है, यानी कि केवल एक ही मीडियम में जो रिकॉम्बिनेंट विल ग्रो इन द एम्पिसिलिन, रिकॉम्बिनेंट केवल एम्पिसिलिन में ग्रो करेगा, ठीक, और दूसरे वाले में चूंकि दोनों जीन हमारे ऑलरेडी प्रेजेंट है तो वो दोनों की कंडीशन में ग्रो करेगा। कारण क्या है उसका, क्योंकि दोनों ही रेजिस्टेंस जीन्स आर वहां पर फंक्शन हो जाएंगे। तो विद द हेल्प ऑफ दिस एग्जांपल यू मस्ट नो, आपको समझ में आना चाहिए कि इस एग्जांपल से आपके पास ये बात क्लियर हो जानी चाहिए कि दैट स्पेशली द एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन्स हेल्प इन सेलेक्टिंग द ट्रांसफॉर्मेंट, यानी कि जो हमारे पास ये टेट्रासाइक्लिन और एम्पिसिलिन जो सेलेक्टेबल मार्कर्स हैं, ये हमेशा हेल्प करते हैं टू सेलेक्ट द ट्रांसफॉर्मेंट्स वेयर द अदर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन गेट द इनएक्टिवेट ड्यू टू द इंसर्शन ऑफ द एलियन डीएनए। यानी कि आप कह सकते हैं कि स्पेशली कि जहाँ पे ट्रांसफॉर्मेंट्स होंगे, जो ट्रांसफर हो रहे होंगे, उसके अंदर एंटीबायोटिक क्या करेंगे, सेलेक्ट कराने में काम करेंगे, लेकिन जिसके अंदर हमारा ऑलरेडी डिजायर डीएनए होगा वो क्या करता है, इट विल बिकम द इनएक्टिवेटेड ड्यू टू इंसर्शन, जो एलियन डीएनए के आने की वजह से, तो वहाँ पर इट कैन बी बिकम द सेलेक्शन ऑफ द रिकॉम्बिनेंट्स स्पेशली वी कैन से, यानी कि यहाँ पर एक स्पेशल प्रोसेस भी कहलाती है जिसे हम कह भी सकते हैं, दैट इज कॉल्ड इंसर्शन इनएक्टिवेशन ओवर देयर। ये भी आगे आएगा अगले टॉपिक में भी, ये चीज़ हमारे सामने आएगी। सो स्टूडेंट यू मस्ट पे अटेंशन ओवर दिस वन। अब इसी की बात आती है, इसी तरीके से ही, राइट, आफ्टर द सिलेक्शन ऑफ दिस वन वी हैव टू टॉक अबाउट अनदर थिंग,
that how we can capable to select the recombinant, right? Due to the inactivation of antibiotics. हम inactivation inactivation करके भी हम किस तरीके से ये process करा सकते हैं. तो for that we have to know special thing for that that we can capable to do the such process. अब इसमें भी हमको बिल्कुल सेम लेगेशन ऑफ एलियन डीएनए की मदद से ही यहाँ भी जो सिलेक्शन ऑफ द रिकॉम्बिनेंट डीएनए उसमें भी हम यही प्रोसेस कर सकते हैं. सो लेट्स मूव टू स्टार्ट फ्रॉम ओवर देयर, राइट. तो सबसे पहली बात आती है कि द सिलेक्शन ऑफ द रिकॉम्बिनेंट इट कैन बी ऑलवेज बिकॉज ऑफ द इनएक्टिवेशन ऑफ द एंटीबायोटिक इन सम स्पेसिफिक प्लेसेस. इट कैन बी डन, राइट. ये प्रोसेस हो पाती है बिकॉज generally it requires a simultaneous planting on two plants, two plates having the different antibiotic. यानी कि हम इस प्रोसेस को कराने के लिए हम दो प्लेटों की जरूरत भी ले सकते हैं और एक प्लेट में भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ कंपल्सिव नहीं है, राइट. सो डिफरेंट एंटीबायोटिक्स हम दोनों, यानी कि अगर हम टेट्रासाइक्लिन ले रहे हैं तो एक प्लेट में ले लेंगे, दूसरे को हम एम्पिसिलिन ले लेंगे. तो इसकी मदद से द अल्टरनेटिव सेलेक्टिव मार्कर्स कैन डेवलप विद डिफरेंट रिकॉम्बिनेंट्स from the non-recombinant on the basis of their ability to produce color in presence of the in that particular substance. उसकी color के reagent के basis पर हम वहाँ पर उसको पता लगा सकते हैं. तो कभी कभी हमारे सामने प्रॉब्लम आती है, तो स्पेशली हम इससे कह भी सकते हैं जब हम लेगिनेशन ऑफ लेगेशन ऑफ एलियन डी एन ए करते हैं, इन दैट पर्टिकुलर वी हैव टू नीड द रेप्लीकेट प्लेट, राइट. हम ये दो अलग अलग प्लेटों में करेंगे, सबसे पहले एम्पिसिलिन में करेंगे, बाद में टेट्रासाइक्लिन करेंगे, जिससे हमें क्लियर हो जाएगा डेवलपमेंट ऑफ दिस. लेकिन हम यहाँ पर दूसरी कंडीशन पर भी अप्लाई कर सकते हैं, स्पेशली सपोज वी कैन टेक एन एग्जांपल्स, राइट. सपोज वी कैन टेक द रिकॉम्बिनेंट डीएनए विच कैन बी इंसर्टेड विथ इन द कोडिंग सिक्वेंस ऑफ एन एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइडेज. मान लीजिए हमने कोई रेस्ट्रिक्शन एंजाइम लिया है जिसमें हमारा जो कोडिंग सीक्वेंस है उसमें बीटा गैलेक्टोसाइडेज की कोई साइट है, राइट. और वहीं पर इफ द जीन ऑफ द इंसर्टेड गेट इनकॉर्पोरेटेड बीटा गैलेक्टोसाइड जीन विल बी डिस्टर्ब. मान लीजिए हमने जहाँ पर बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम जीन है वहीं पर हमने रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट करके वहाँ पर अपना जो इंसर्ट जो हमारा इंटरेस्ट ऑफ जीन है या डिजायरेबल जो जीन है उसको हमने वहाँ पे इंसर्ट कर दिया, तो जिसकी वजह से जो बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम जीन होगा वो क्या हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा, वो ब्रेक कर जाएगा वहाँ से. और जिस इस वजह से हम कह सकते हैं दैट इसकी प्रोसेस की वजह से इनएक्टिवेशन ऑफ द एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइडेज, तो जो बीटा गैलेक्टोसाइडेज होगा वो क्या होगा, इनएक्टिव हो जाएगा. तो उस पर्टिकुलर कंडीशन में हम उस प्रोसेस को कहते हैं क्या, दैट इज नोन एज द इंसर्शनल इनएक्टिवेशन. उसी कहते हैं हम क्या, इंसर्शनल एक्टिवेशन. मीन डायरेक्टली वी कैन से द रिकॉम्बिनेंट डीएनए सीक्वेंस इंसर्टेड इन अ कोडिंग सीक्वेंस ऑफ एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइडेज विच कैन इनएक्टिवेट ऑफ द एंजाइम. जो क्या करता है, अगर मान लो हम किसी रिकॉम्बिनेंट डीएनए की मदद से या इंसर्टेड जो हमारा इंटरेस्ट ऑफ जीन है उसको हम बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम की मदद से हम वहीं पर उसको इंसर्ट करा देते हैं, तो क्या होगा, जो हमारा बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम है उड इट विल बिकम इनएक्टिव, वो क्या होगा, डिस्टर्ब हो जाता है. तो इस प्रोसेस को ही कहा जाता है क्या, इट इज नोन एज इंसर्शनल इनएक्टिवेशन, राइट. अब इसके बाद क्या होगा, जनरली इसके बाद की एक प्रोसेस क्या रहती है, तो फॉर दैट वी हैव टू नो द स्पेशल वन थिंग, राइट. हम कह सकते हैं जब कभी भी जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है, राइट, अगर वो मान लो एंटर नहीं हुआ तो हम उससे कहेंगे नॉन रिकॉम्बिनेंट जीन, राइट. और अगर वो इंटर हो गया तो उससे कहेंगे हम रिकॉम्बिनेंट जीन. आप इस यानी कि अगर हम ये प्रोसेस कराते हैं स्टूडेंट तो वहाँ दो प्रोसेस हो गए, मान लो हमारे पास एक ही एंजाइम है एक ही एंजाइम है. अब इन दोनों में ही कंडीशन क्या हुआ, हमने जैसे ही मान लो ये यहाँ पर हमारा बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम है, हमने अपना जो सॉरी ये हमारा एक जीन है, एक दो प्लास्टिड्स है, यहाँ पर हमारा बीटा गैलेक्टोसाइडेज, यहाँ पर बीटा गैलेक्टोसाइडेज है. अब हमने क्या किया, इसमें जीन ऑफ इंटरेस्ट हमने ऐड किया, तो जीन ऑफ इंटरेस्ट ये था, हमने इसका सेगमेंट काटा और इसमें हमने एंटर कर दिया, ठीक. और देखो इसमें हम एंटर नहीं दिखा रहे, अब इसमें अगर हमने एंटर कर दिया तो इसका मतलब क्या होगा, जो हमारा बीटा गैलेक्टोसाइडेज होगा ये क्या होगा, इट विल बी डिस्ट्रॉयड. इसी को ही मैंने बार बार बताया आपको, दिस इज नोन एज द इंसर्शनल इनएक्टिवेशन.
लेकिन दूसरी कंडीशन ये भी हो सकती है, जब तक हमारा ये साइड यहाँ पर आए उससे पहले ही हो सकता है कि ये जुड़ जाए, और जुड़ने की वजह से यहाँ पे क्या होगा, बीटा कनेक्टर साइड क्या होगा, प्रेजेंट रहेगा। यानी कि अगर मान लीजिए हमारा इंटरेस्ट ऑफ जीन आके जुड़ गया, तो हम कह सकते हैं इन दैट पर्टिकुलेशन इट बिकम द रिकॉम्बिनेंट डीएनए, एंड अगर मान लीजिए वो नहीं हुआ ठीक, तो उसको हम कह सकते हैं इट इज नॉट रिकॉम्बिनेंट, यानी कि यहाँ पर हमारा इंटरेस्ट ऑफ जीन नहीं जुड़ा हुआ। ठीक, अब इसके बाद क्या प्रोसेस हो सकती है स्पेशली वी कैन से इन दैट, जब मान लीजिए इसको हम ग्रो कराते हैं बैक्टीरिया कॉलोनीज में, प्लास्टिड्स में, तो स्पेशली देयर आर सम चांसेस कैन बी चेंजेस, स्पेशली कह सकते हैं द बैक्टीरियल कॉलोनीज हुज प्लास्टिड डू नॉट हैव इंसर्ट प्रोड्यूस ब्लू कलर, राइट। इसमें स्पेशली क्या होता है, हम इसमें एक केमिकल्स यूटिलाइज करते हैं, यानी कि जिसकी वजह से अब उसमें केमिकल का नाम होता है बेटा एक्स जेल। अगर मान लीजिए हम इन कॉलोनीज को क्या करें, हम इन कॉलोनीज को अपने किसी सब्सटेंस में डाल दें, राइट, एक्स जेल नाम का केमिकल आता है, तो वो जो बैक्टीरिया में हमें ग्रो कराना है, तो हम अगर इनको उसमें डाल देते हैं, तो स्पेशली इसमें कंडीशन ये होती है, तो उसमें ब्लू कलर अगर आता है तो क्यों, क्योंकि ब्लू कलर क्या होता है, जो बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम है इट कैन बी प्रोड्यूस दिस ब्लू कलर, बट अदर यानी कि अगर दूसरे में नहीं आ रहा है तो उसका मतलब क्या है, डू नॉट प्रोड्यूस एनी कलर व्हेन द ग्रोन ऑन द क्रोमोजेनिक सब्सटेंस, स्पेशली जो मैंने आपको बताया दैट इज कॉल्ड एक्स जेल, राइट। तो बिकॉज ऑफ द बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम डू नॉट प्रोड्यूस राइट, सो वी कैन से बिकॉज ऑफ इनएक्टिवेशन ऑफ जीन प्रोड्यूसिंग एंजाइम विच कैन बी रिफर टू द इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। सिंपली हम कह सकते हैं कि इस कंडीशन में हमारा जहाँ पर हमारा ये एंटर हो गया है, इसके अंदर रिपीटेशन क्या होगा, यहाँ बीटा गैलेक्टोसाइडेज क्या होगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा, और इसके डिस्ट्रॉय होने की वजह से क्या होगा, जब हम इनको किसी भी कॉलोनी में डालेंगे, राइट, मान लीजिए हमने एक कॉलोनी बना दी और उसके अंदर हमने एक्स जेल भर दिया, और एक्स जेल के भरने के बाद हम जब देखेंगे इसको स्पेशली बच्चे, तो क्या होगा कि इसके अंदर ठीक, जिसके अंदर हमारा क्या है, बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम नहीं है, इट विल नॉट प्रोड्यूस एनी कलर, ब्लू कलर ओवर देयर। सो हम आसानी से पहचान भी सकते हैं कि ये जो है हमारा कौन सा इंसर्ट इंटरेस्ट ऑफ जीन वाला बैक्टर है, लेकिन इसमें क्या होगा, चूंकि बीटा गैलेक्टोसाइडेज होगा तो इसमें इट कैन कैपेबल टू प्रोड्यूस ब्लू कलर, तो हम पहचान सकते हैं कि इसके अंदर क्या है, बीटा गैलेक्टोसाइडेज है, यानी कि इस पर्टिकुलर कंडीशन में राइट हमारी जो साइड बनेगी हम उसे कह सकते हैं दैट इज नोन एज इंसर्शनल इनएक्टिवेशन इन दैट पर्टिकुलर कंडीशन। अब एक बार और आप इसको ढंग से समझ लीजिए बेटा, स्पेशली आप समझ ये समझ लीजिए कि मान लीजिए कि अगर हम आफ्टर दैट हम इन दोनों ही कंडीशन में राइट हम क्या करें कि जब हम इनको किसी भी होस्ट सेल में पुट करते हैं, मान लीजिए हमारे ये होस्ट सेल है ठीक, तो पहली कंडीशन है क्या होगी कि अगर प्लास्टिड इज नॉट इंसर्टेड, अगर मान लो प्लास्टिड उसमें गया ही नहीं, जो हमने प्लास्टिड डाला वो गया ही नहीं, तो क्या हो जाएगा, इट विल नॉट डू एनीथिंग। एक कंडीशन हो सकती है ना भाई, जो हमने प्लास्टिड बनाया है उस प्लास्टिड को अगर हम इंसर्ट करते हैं, और इंसर्ट करने में अगर मान लो प्लास्टिड गया ही नहीं होस्ट सेल में, होस्ट सेल ने उसको क्या कर दिया, नॉन फॉर्मेंट कर दिया, नॉन ट्रांसफॉर्मेंट कर दिया, तो ये तो खत्म हो गया। तो उसके बाद कि अगर हम मान लीजिए अपने उस रिकॉम्बिनेंट को दोबारा इंसर्ट करते हैं, दो कंडीशन बनेंगी उस रिकॉम्बिनेशन में कि अगर तो जीन ऑफ इंटरेस्ट जो है हमारा वहाँ पे है, या जीन ऑफ इंटरेस्ट हमारा वहाँ पर नहीं है। क्यों? क्योंकि जीन ऑफ इंटरेस्ट मान लो यहाँ से हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट था, हमने यहाँ से लिया, जब तक वो आया आया तब तक यहाँ तो जुड़ गया, लेकिन मान लो दूसरी कंडीशन जीन ऑफ इंटरेस्ट था, जब तक वो यहाँ गया उससे पहले ही वो स्टिक कर गया, तो ये दो कंडीशन बन जाएंगी कि जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है हमारा, या जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए की कंडीशन है, वो हमारा होस्ट सेल के अंदर पहुँचा कि नहीं पहुँचा। अब मान लीजिए कि हमारे जो सेल था उस सेल ने क्या इन दोनों को अंदर आने दिया, तो दो कंडीशन में होता है, या तो हमारा प्लास्टिड ऐसा होगा या हमारा ऐसा होगा। तो इसके बेसिस पे ही हम दोबारा से कह सकते हैं अगर उसके अंदर राइट जो हमारा जीन है अगर वो इंसर्ट हो गया है, इफ इट गेट इंसर्टेड, तो हम उसे कह सकते हैं जनरली इन दैट पर्टिकुलर केस सो हमें एक विशेष चीज़ पे ध्यान रखना है कि मान लीजिए जब हमारे दोनों ही कंडीशन में
डेवलप कर रहे हैं, तो मैंने आपको पहले बताया कि जो एक कंडीशन है कि हो सकता है कि वो होस्ट सेल के अंदर एंटर ही ना करे हमारा प्लास्टिड्स। अब मान लीजिए जिस प्लास्टिड्स में होस्ट सेल के अंदर एंटर कर रहा है उसमें हमारा दो कंडीशन बनेंगी। वो कंडीशन क्या हो सकती हैं कि जो हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट, जिसको मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, जीन ऑफ इंटरेस्ट मान लीजिए हो गया, इसका मतलब वो बीटा गैलेक्टोसाइट है, उसको क्या करेगा, डिस्ट्रॉय कर देगा। ठीक, एक कंडीशन ऐसी भी बन सकती है कि जहाँ पर हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट एंटर ना कर पाए और वहाँ बीटा गैलेक्टोसाइट ही प्रेजेंट रहे। जब हम इसको डेवलप करेंगे, ठीक, तो उसके बेसिस पे क्या होगा, हम कह भी सकते हैं कि जहाँ पर ये नहीं हुआ, हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट एंटर नहीं कर पाया, तो उसको हम कहेंगे क्या, नॉन रिकॉम्बिनेंट। ठीक, हम कह सकते हैं। और यहाँ पर क्या है, अब इसका मतलब क्या है, नॉन रिकॉम्बिनेंट में हमारा बीटा गैलेक्टोसाइट क्या होगा, प्रेजेंट होगा। ठीक, लेकिन अगर मान लीजिए हमारा जो जीन ऑफ इंटरेस्ट जिसमें आ गया है वहाँ पर बीटा गैलेक्टोसाइट हट गया, क्योंकि वो क्या होगा, वो बीटा गैलेक्टोसाइट एंजाइम की वजह से वहाँ पर इंसर्टिंग की वजह से हट जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, हमारा रिकॉम्बिनेंट। राइट, तो इस वजह से हम ये बात कर सकते हैं कि स्पेशली जब कभी भी हम होस्ट सेल में इनको एंटर कराएंगे तो उसको पता लगाना, तो अब हमें इनको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं करनी पड़ेगी, हम इसके ऊपर डायरेक्ट ही इसी एक ही सेम मीडियम में एक्स सेल के अंदर डाय यूज़ करके हम पता लगा सकते हैं। क्यों, मैंने आपको पहले बताया, जो अगर बीटा गैलेक्टोसाइट है वहाँ पर होगा तो एक्स सेल के साथ इट कैन कैपेबल टू प्रोड्यूस ब्लू कलर। हमको याद रखना है, जनरली Whenever this egg cell will come in the contact with the beta galactosidase, it turns blue. तो इस कंडीशन में ध्यान रखिए स्टूडेंट्स, इस कंडीशन में जैसे ही हम उसको डालेंगे तो हमारा ये पूरा का पूरा क्या होगा, ब्लू दिखाई देगा। तो हम आसानी से पहचान सकते हैं कि इसमें बीटा गैलेक्टोसाइडेज है। लेकिन दूसरी कंडीशन में जिसमें हमारा रिकॉम्बिनेंट है उसमें डालेंगे तो वहाँ पर चूंकि अब्सेंस ऑफ दी बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम, इट कैन नॉट शो एनी ब्लू कलर ओवर देयर। सो हम आसानी से जो हमारा इंसर्टेड जीन, और इस तरीके से वी कैन कैपेबल टू फाइंड आउट द रिकॉम्बिनेंट्स विद द हेल्प ऑफ दिस प्रोसेस। So it is very important, students. So I think you all have done it properly one. And I got a query about a special thing about this one. Some students just asked me about the vectors cloning genes in the plants and animals. So don't worry, it is very easy topic, right? Even I have given you in the previous one, but still you to know about one. So simply I will just give you a comprehensive. Very shortly, so you must know that this TI, what about this TI? TI is that plasmid, that is called tuber inducing plasmid. Actually बेटा होता क्या है, ये tuber inducing plasmid है, इसके अंदर क्या है, एक जो जीन है which can be responsible for the agrobacterium tumefaciens. राइट, मींस इसके एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियस की खासियत क्या है, ये खास तौर से डाइकॉट प्लांट्स के ऊपर एक पैथोजेनिक बैक्टीरिया का काम करता है, उसके ऊपर ट्यूमर बना देता है, उसके अंदर स्वेलिंग पार्ट्स कर देता है। कारण क्या है, इसके इस एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियस की के पास क्या होता है, दे हैव अ स्पेसिफिक स्ट्रक्चर्स, राइट, जिसकी वजह से जब कभी भी प्लांट के ऊपर अटैक करते हैं, लीफ पे अटैक करते हैं, तो पूरी लीफ को ही कंजप्शन कर करके उसको डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देते हैं। तो स्पेशली इन दैट पर्टिकुलर कंडीशन, जब कभी भी ये होस्ट सेल से अटैच करेंगे तो वहाँ से अपने जीन को ट्रांसफर कर देते हैं और प्लांट के डीएनए पे ट्रांसफर हो जाते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर इनके प्रति रेसिस्टिविटी खत्म हो जाती है और अपने आप को डेवलपमेंट करते करते पूरी तरह से प्लांट के ऊपर डेवलप कर जाते हैं। लेकिन इनकी खासियत ये है कि अगर मान लीजिए वी कैन कैपेबल, हम क्या करें, उसी प्लांट से इस टी आई जीन्स में से जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस है, इसके जो बेकार जीन है जो हमारे लीफ को डिस्ट्रॉय कर रहा है, हम उस पर्टिकुलर जीन को ही वहाँ से डिस्ट्रॉय कर दें, कट कर दें, तो इट विल अ गुड फॉर अस, राइट। तो अब उस प्रोसेस को जब हम वहाँ से कट करते हैं तो उसको हम कहते हैं डिसआर्म। ये बार बार आपको अभी जब कॉम्पिटेंट होस्ट ऑर्गेनिज्म भी पढ़ेंगे उसमें भी वी विल टॉक अबाउट दिस कॉम्पिटेंट आर्म, ओके। सो उसमें से आसानी से इसको कट कर दिया जाता है, सिंपली ये चीज़ थी। और वी विल टॉक अबाउट द सेकेंड वन, हाउ द दिस ट्रांसफॉर्मेशन कैन बी डन इन द एनिमल सेल अगेन इन लेटर ऑन। सो यू मस्ट कंप्लीट अप टू हेयर।